हेलो फैमिली, कैसे हो आप सब। होप सो कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अपने घर में अच्छी हूँ। आज मैं आ गई हूँ नई वीडियो के साथ। और आज मैंने लिए हैं मैंने ना शेल स्टोन का मतलब शेल स्टोन मंगवाया था 1 kg का। तो वो ऐसे आया था ट्रायंगल में नहीं, ये आया था रेक्टेंगल में आया था। तो उसमें से ये 2 टुकड़े टूट गए थे, तो मैं इनका क्रंच करूँगी। ठीक है, तो जो भी मेरे चैनल पे नया है, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। और सेकंड, मैं पिछले 1 महीने से वीडियो नहीं बना रही थी क्योंकि मेरे पास स्टॉक भी नहीं था। और एक सबसे बड़ी समस्या जो है येलो डॉलर की, मेरी जो चैनल पे येलो डॉलर भी आ रहे हैं। तो मैंने एक चैनल और क्रिएट किया है, शिखा क्रंचिंग ब्लॉग 2। तो उस पर भी मेरी वीडियो सेम ही आएंगी। ठीक है, मैं अलग वीडियोस नहीं डाल रही, यही सेम वीडियोस उसमें भी आएगी। तो प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं उस चैनल का लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो उसको भी आप सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, तो पता नहीं, मैंने तो 1 महीने बाद वीडियोस डाल रही हूँ तब भी उसमें येलो डॉलर आ रहा है। जितना मर्जी उसको एडिटिंग कर लूँ उसमें कुछ भी, तब भी आ रहा है। तो मुझे नहीं पता क्यों आ रहा है, किस लिए आ रहा है। इसलिए मैं वीडियोस बनानी कम कर रही हूँ कि चैनल ही ना उठ जाए। तो वैसे तो मेरा इतना बिग चैनल नहीं है, ना ही मेरे इतने सब्सक्राइबर है कि मुझे किसी बात का दुख होगा। बट फिर भी एक होता है ना कि उस चैनल से थोड़ी सी पहचान बनी है, थोड़ा सा आगे बढ़ी हूँ, तो इसलिए मैं चैनल को कंटिन्यू रखना चाहती हूँ। हो सकता है मेरी एक दिन छोड़ के ही वीडियोज़ आए, तो इसलिए मैं थोड़ा सा बीच में गैप ले रही हूँ। तो इस चैनल पे नहीं आएगी तो उस चैनल पे ज़रूर डाल दिया करूँगी। तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, शेयर कर लो और कमेंट करके बताओ कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। मैं स्टार्ट करती हूँ क्रंच, आप मेरे साथ बने रहिए।
आइसक्रीम वाला आ गया तो उसका सायरन बज रहा था, इसलिए मैंने स्टॉप कर दी थी वीडियो। अभी शायद फिर आवाज़ आए। तो गाइस मैंने अपना फूड फिनिश कर लिया है। बहुत टेस्टी था, बहुत क्रंची था, बहुत ज़्यादा। मैंने फ़र्स्ट टाइम वाइट शेल स्टोन में से उसका क्रंच कर रही हूँ। वैसे मैंने कभी किया नहीं है, मैंने हमेशा ब्लैक का किया है, बाकी वाइट का किया है, क्यूब्स वगैरह का और ट्रायंगल का, बट इसका नहीं किया। बहुत क्रंची था, बहुत यम्मी था। तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज़। जल्दी जल्दी व्यूज़, लाइक, शेयर, कमेंट करो और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक ओके बाय, टेक केयर, गुड नाइट। ਓਏ ਯਾਰ ਮੇਲੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਦਾ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਲੱਲੀ ਚੱਲੀ ਦਾ ਯਾਰ